उतारो। गले में तो नहीं ना अटक गया? अंदर है। गले में तो नहीं ना कर रही हो यार? अरे नहीं अटक रहा। वो देखो ये क्या हो गया? में क्या हुआ? ये क्या हुआ इसके पाँव में? बिट हो गई इसकी। देखिए ये क्या हो? भाग रहा है इसमें। हाथ करो ना। पैर में तो बहुत बड़ा चोट लगा हुआ है। खा रहा है। इसका आधा करो ना। उसकी माँ ऐसी खिलाती होगी उसे। मैं तो कीड़े खाता हूँ, ये तो मेरे को कुछ मुँह तो इतना बड़ा पीला करो, कभी निकालो। अरे धा करो। मुँह खोलो मुँह। बूढ़ी का बूढ़ी, बूढ़ी का